आपने अपनी कार या बाइक से नॉकिंग की आवाज कभी ना कभी जरूर सुनी होगी, जो कि इंजन के कम स्पीड पर हाई गियर में होने की वजह से आती है। पर हमेशा ऐसा नहीं था। आधुनिक पेट्रोल इंजन के निर्माण से पहले नॉकिंग एक बहुत बड़ी और कॉमन समस्या थी, जिसका कारण था पेट्रोल का एक समान रूप से ना जलना, और अचानक से एक्सप्लोड हुआ पेट्रोल इस तरह का साउंड प्रोड्यूस करता था। पेट्रोल में बहुत सारे केमिकल्स को मिलाकर इस कमी को दूर करने की बहुत कोशिश की गई। ज्ञान के पिटारे से आपके लिए आज का सवाल, क्या आप उस केमिकल कंपाउंड का नाम बता सकते हैं जिसको पेट्रोल में मिलाने के बाद नॉकिंग की समस्या को दूर कर दिया गया? कहानी अभी बाकी है मेरे दोस्त।